हेलो फ्रेंड, जय श्री महाकाल। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि हम अपने ट्रैक्टर के इंजन की लाइफ को कैसे बढ़ा सकते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आपने मैंने जो बताया ये कर लिया तो आपके ट्रैक्टर की लाइफ, इंजन लाइफ अगर 10 साल चलती होगी तो आप यूँ समझ लो कम से कम 13 साल चलेगी। दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है कि हमारा ट्रैक्टर का जो पंप रहता है, यहाँ पे देख सकते हो, ये जो पंप रहता है, दोस्तों पंप में यहाँ एक स्क्रू लगा हुआ रहता है, ये एलंकी वाला, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये एलंकी स्क्रू लगा रहता है। इसको खोल लेना है एलंकी पाने से, खोल देना इस प्रकार से दोस्तों। ये देख सकते हो दोस्तों, ये मैंने खोल लिया है एलंकी वाला स्क्रू। दोस्तों अब क्या करना है अपने को, अपने को ये जो छेद रहता है पंप का, यहाँ पे जहाँ से अपन ने एलंकी वाला स्क्रू निकाला है, उसमें दोस्तों आपको डालना है 200, लगभग 200 ग्राम ऑयल इसके अंदर डालना है। दोस्तों मैंने ये इस डब्बे में ले लिया है। आप और नली से भी डाल सकते हैं, कैसे भी जैसे आपको उचित लगे आप डाल सकते हैं इसमें। दोस्तों आपको अपने को डाल देना है इसमें लगभग 200 से 200 ग्राम। ये दोस्तों मैंने डाल दिया है। ये डाल दिया दोस्तों मैंने। दोस्तों इससे क्या होगा कि अपने ट्रैक्टर की इंजन लाइफ ज़्यादा दिनों तक चलेगी और ट्रैक्टर बेहतर परफॉर्म करेगा। दोस्तों अपने को इसमें ऑयल हर 30 से 40 घंटे में 200 ग्राम डालना है दोस्तों। जिससे क्या हो दोस्तों कि ये अपने ट्रैक्टर का जो पंप रहता है ये बिल्कुल अंदर से एकदम चिकना रहेगा। दोस्तों ये है ना, अपना पंप जो रहता है ट्रैक्टर का, ये इंजन की जान होती है। दोस्तों इसी के ऊपर डिपेंड करता है कि ट्रैक्टर का माइलेज कैसा है, ट्रैक्टर का पिकअप कैसा है। दोस्तों अगर पंप सही रहेगा तो ट्रैक्टर का माइलेज भी अच्छा रहेगा और ट्रैक्टर का पिकअप भी अच्छा रहेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप पंप को ज़्यादा दिन तक सर्विस दिला सकते हैं और पंप को ज़्यादा अच्छा रख सकते हैं, जिससे कि अपना इंजन भी ज़्यादा परफॉर्म करेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, समझ गए आप। और ऑयल डालने के बाद ये स्क्रू वापस कस देना है ऐसे करके। ये देखिए दोस्तों, अब एलंकी वाला पाना लेना है, ये पाना लेके ना ऐसा कस देना है। दोस्तों एक बात बता दो आपको कि अगर आप ज़्यादा ऑयल इसमें डालेंगे तो दोस्तों ये नली अपनी एयर वाली जो रहती है यहाँ पे देख सकते हो, ये इसमें से निकलेगा ये। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, निकले तो कोई दिक्कत टेंशन वाली बात नहीं। आपको इसमें से कुछ बर्तन लगा के ना ऐसे ऑयल को वापस कलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, मैंने ज़्यादा डाल दिया, ध्यान नहीं रही और थोड़ा सा डुल गया तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, उसमें ऐसे डाल सकते हैं जिससे कि अपने ट्रैक्टर की लाइफ ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर सकती है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।